अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं आपको बताऊंगी कि चिकन रोल रेसिपी किस तरह से बनती है। ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है तो काइंडली आप लोग जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि आगे फर्दर जो है मैं वीडियोस अपलोड करती रहूँ। थैंक यू। ये मैंने एक बाउल में चिकन ऐड किया है, ठीक है। ये 1 पाव चिकन है, इसको आप बाउल में ऐड कर लें, स्मॉल पीसीस में है। इसके बाद आप इसमें 4 टेबलस्पून ऐड कर दें दही की, ठीक है, मैरिनेशन के लिए। फिर हम दही में सारे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले आप सिरका ले लें 1 चम्मच। जिंजर गार्लिक पेस्ट यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है आपने, हाफ टी स्पून, दोनों चीज़ें। इससे चिकन की स्मेल वगैरह रिमूव हो जाती है और बहुत अच्छी एक खुशबू आएगी। फिर आप इसमें ऐड कर दें नमक, आधा चम्मच नमक ऐड किया, आधा चम्मच ज़ीरा ऐड किया और आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दें। फिर आपने ऐड कर देनी है सुरख मिर्च, आधा चम्मच ये ऐड कर दें। ये पीसी हुई मिर्च है। आधा चम्मच मैंने पीसी हुई लाल मिर्च इस्तेमाल की है और आधा चम्मच ये कुटी हुई लाल मिर्च है। दोनों चीज़ें मैंने इस्तेमाल की। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सिर्फ आप पीसी हुई मिर्च यूज़ कर लें और फिर उसी को 1 टीस्पून यूज़ कर लें। इसको अच्छी तरह से आप मैरिनेट करके मिक्स करके आधा घंटे के लिए जो है ऐसे ही छोड़ दें ताकि इसमें जो है मसालों का टेस्ट अच्छी तरह से आ जाए। इसमें हम एक चीज़ और ऐड कर देंगे कलर के लिए, येलो फूड कलर है, ज़र्दा रंग जिसको आप बोलते हैं, और ये आपने बिल्कुल 1 चुटकी ऐड करना है। इससे जो आपके चिकन टिक्का रोल है ना, इनका कलर बहुत प्यारा आता है। हल्दी भी ऐड की थी और येलो फूड कलर भी ऐड कर दिया। अब हम ऑयल लेंगे और अपना सारा मिक्सचर उसके अंदर ऐड करेंगे पैन में, ठीक है। मैंने पहले से ही पैन को जो है वो ऑयल के साथ ग्रीस किया हुआ। 3 मिनट के लिए इसको अच्छी तरह से आप जो है तेज़ आंच पे ऑयल के अंदर कुक करें। तीन मिनट के लिए आपने इसको ऐसे कुक करना है ऑयल के अंदर। फिर हम फर्दर आगे जो है पानी वगैरह डाल के तो इसको पका लेंगे ताकि दही का पानी भी है और चिकन जो है वो अच्छी तरह से गल जाए और इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। लोग ये ज़रूर रेसिपी ट्राई करें। अब हम पानी डाल देंगे इसके अंदर आधा कप, और इसको 12 से 13 मिनट के लिए आप ना इसके ऊपर ढक्कन दे के छोड़ दें ताकि ये अच्छी तरह से कुक हो जाए। ये देखें, ये इसकी फ़ाइनल लुक है 12 मिनट बाद। चिकन बहुत अच्छे से गल गया। मैं आपको दिखाती हूँ इसको छोटे छोटे पीसीस में तोड़ के, कि आप इसको फर्दर भी छोटा कर सकते हैं ताकि रोल में जो है ये बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाए।
अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसको ठंडा होने दें ताकि रोल में ये अच्छी तरह से हम फिल कर सकें। ये मैं इसमें ना 3 चीज़ें और ऐड करूँगी, चेडर चीज़, मोज़रेला चीज़। इनको मैंने पहले से क्रश करके रखा हुआ था। और मायोनीज़ भी ऐड कर दें आप 2 चम्मच। 2 चम्मच मायोनीज़ है और 3 चम्मच मोज़रेला चीज़ और चेडर चीज़ क्रश की हुई। इससे जो मिक्सचर है वो थोड़ा लिक्विड हो जाएगा। ये बिल्कुल ड्राई अच्छा नहीं लगता रोल में। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ये इसकी फाइनल लुक है। अब हम इसको इस तरह से आप रोल पट्टी को रखें, ठीक है। मैंने 2 टेबलस्पून मैदा लिया था और उसके अंदर थोड़ा सा पानी मिक्स करके लिक्विड टाइप पेस्ट बना लिया था, ठीक है। पहले आप मैरिनेटेड चिकन को ऐड करें, इसको इस तरह से बंद करें और फिर दोनों साइड से इसको वो जो मैंने मैदे का पेस्ट बनाया हुआ ना लिक्विड टाइप, उसको ऐड करके इनको बंद कर लें। इससे ये रोल खुलेंगे नहीं और बहुत अच्छी तरह से जो है ना बंद हो जाते हैं। उनकी शेप भी आप देख लें और उनको फ्राई कर लें। थैंक यू।